चला अकेला भीड़ का छोड़ पीछे छोड़ा, ख्वाबों का बोझ था दुकान की टेंशन, फिर भी कदम नहीं डगमगाया थोड़ा बहुत। अब रास्ते फिर भी मैंने सही रास्ता देखा और तरक्की करी तो लोग जलने लगे, पैसा हो गया तो भगवान का शुक्रिया। मिट्टी से उठा हूँ आसमान से नहीं डरता, किस्मत लिखी मेहनत से मैं लकीरों पर नहीं चलता। मिट्टी से उठा हूँ आसमान से नहीं डरता, किस्मत लिखी मेहनत से मैं लकीरों पर नहीं चलता। मुझे टोके कल वही करेगा सलाम।